क्या हाल चाल दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। तो है ना दोस्तों का फिर से स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। आज हम खेल रहे हैं फ्री फायर क्लैश स्क्वाड। ये मेरा टपाटप किल मोमेंट्स। तो भाई अभी मज़ा आएगा ना। वीडियो तो मस्त मिलता है जब भाई मैं गेम स्टार्ट हो जाती है। और भाई हम MP5 लेवल पर आते हैं जुप। हाँ दोस्तों को एक चीज़ बताना भूल गया कि ना भाई इसके अंदर मैं मेनली पता क्या करने वाला हूँ। मेनली मैं इसके अंदर आपको दिखाऊंगा। इसके अंदर 2 क्लिप्स हैं, मैं आपको वो दिखाऊंगा कि उसके अंदर से शॉटगन बेटर है कि भाई SMGs। तो SMGs वाले राउंड में आपको खेल के दूंगा। और ना पहले मैं ना शॉटगन राउंड में खेलना तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों लेवल के अंदर ना भाई देखो मैं बोल रहा था ना कि भाई शॉटगन का चैलेंज है। तो ठीक है भाई ओनली शॉटगन का चैलेंज है। बस एक चीज़ और है, इसके अंदर मैं AR गन्स का भी यूज़ करूँगा SMGs के साथ। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों हर एक क्लिप के अंदर आपको एक राउंड दिखाने वाला हूँ। I mean 2 राउंड दिखाने वाला हूँ अपनी गन्स के साथ। यानी कि स्टार्टिंग के अंदर अब जब मैं अगला राउंड खेलूँ तो उसके अंदर मैं MP5 लूँगा। और जो मेरी अगली क्लिप होगी उसके अंदर MP40 खेलूँगा। ठीक है। तो भाई स्कावा बाद में लूँगा उसका ट्रेनिंग ग्राउंड के जाके खेलूँगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये मेरी फर्स्ट क्लिप। तो दोस्तों देख सकते हैं यार लंबी होने वाली है यार। कोई बात नहीं है, तब मिलते नहीं बंदे दिख जाते हैं जुप। तो दोस्तों MP5 इज़ बेटर, लेकिन इसके बाद अब 1917 कम्युनिटी से ट्राई करना लो। देखते हैं यार तो भाई तो दोस्तों यार अब जाके हमने अपनी गन ले ली है। और यार आपको मेरी इन्वेंटरी इसलिए दिख रही है क्योंकि ना यार आखिरी बार का राउंड भाई मैं रिकॉर्ड नहीं हुआ, इसलिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से खेलना होगा। और एक इसमें कॉम्बिनेशन आपको बताऊंगा नहीं, ठीक है। मन का भी कॉम्बिनेशन भाई सबसे ज़्यादा बढ़िया। लेकिन ना सबसे पहले बंदा का देखो भाई, वो देखो ये देखो रेंज के कारण ना देखो वहाँ पे गड़बड़ जाती है। वहाँ पे रेंज में गड़बड़ आती है यहाँ पे डेजर्ट ले लो। आप वो लगा के सबसे पहले मैं मटकेट मार लूँगी दोस्तों। ठीक है अपनी सबसे मेन गन ले लेते हैं। इसके मैं आपको दिखाऊंगा MP5 और इसके अंदर का सबसे बड़ा डिफरेंस। ठीक है यहाँ पे एक बंदे ग्रेनेड डाले जो अपने बंदा ग्रेनेड डाला है। अब जो बंदे हैं ना तो ये बंदे चंट। तो यार अभी आपको दिखा देता हूँ मैं। और देख सकते हैं भाई मेरी किल है 5 की 5 MP5 से निकाली हैं लोग सब देख सकते हैं। लेकिन ना वहीं पर ही भाई नहीं है यार, बंदा तो 100% बाहर निकलेगा ही ना। कोई बात नहीं, इसलिए पैक कर देता हूँ यार। इसने 1% से पहले कैसे मार दिया। कोई बात नहीं नेक्स्ट राउंड में दे। तो दोस्तों ये थी डिफरेंस MP5 और M187 के बीच की। तो दोस्तों देख सकते हैं डिफरेंस। अभी इसके बाद मैं MP5 के साथ खेलूँगा। इसके अंदर मैं मर चुका हूँ 0 किल लेकर। ठीक है दोस्तों। तो हाँ दोस्तों उनको यकीन ना तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 5 किल है मेरी। डैमेज भी देख लीजिए 2047 का। ओके तो दोस्तों वो बंदा MP5 से मर गया। तो चलिए देखते हैं अब आप देखेंगे डिफरेंस। तो हाँ दोस्तों हम ये राउंड जीता तो मैं आपको भाई बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन दिखाऊंगा MP5 के साथ। ये भाई देखिए लेंगे तब भाई वो अलग बात है। लेकिन जो इसके अंदर जो मेन कॉम्बिनेशन था वो स्कार या फिर भाई ओग के साथ ना वो दिखाऊंगा। इसके बाद जीत जाते हैं तो क्योंकि ना हम लोग हार जाएंगे वरना। तो दोस्तों फिर बंदा ना लिटरली जान तो देगा नहीं, इसलिए अपन तो है भाई बिल्कुल भाई OP बंदा। अबे बड़े बंदे ग्लू वॉल तोड़ दी इसने। लो भाई लिटरली बंदे उस तरफ से कहीं से नॉक मार दिया। अभी मैं मस्केट मारने से मैं अपनी गेम की रखी है उसको आ मरता। कोई बात नहीं। तो दोस्तों भाई हम तो कॉम्बिनेशन खरीद नहीं पाए हैं। देखा जाए तो हम लोग ना कॉम्बिनेशन नहीं खरीद पाए हैं क्योंकि भाई मेरा मतलब तो जैसे कि MP5 प्लस फामास ले लो। क्योंकि ना यार देखो फामास वैसे भी हायर डैमेज है, मगर MP5 की मिक्स खत्म जाती है तो भाई वही वो बंदे को बहुत ज़्यादा डैमेज करके चली जाती है। वहीं पर फामास उसको फिर एक टाप के अंदर ख़त्म कर सकती है। तो दोस्तों यहीं पर हम लोग भाई 5 मिनट की वीडियो है ज़्यादा भाई को ज़्यादा लंबी हो चुकी है। लेकिन मैं को भी पूरा रिकॉर्ड करके दिखाने वाला हूँ क्योंकि ना भाई ये होती हैं कुछ मेन डिफरेंसेस। क्योंकि भाई अलग अलग पार्ट्स के अंदर भी मज़ा थोड़ी ना आता है ना।
आप भाई यूट्यूब पे वीडियोस आप मज़े के लिए तो देखते हैं, और कुछ ट्यूटोरियल्स के लिए देखते होंगे। मैं क्या कह सकता हूँ। देखिए वो रहा बंदा, लेकिन अच्छा तो ये उठते ही नहीं पड़ेगी। बंदा उधर से ठीक इस तरफ से आ रहा है, लेकिन अब जाके मैं तो अटका पड़ा हूँ, इसलिए ना मुझे भागना होगा। नहीं भाग, मुझे इस तरफ से मुझे लड़ना होगा। आई गेट मेरी गेम ग्लिच हो गई। ठीक है यार, ट्रेनिंग के अंदर आपको क्लिप दिखा रहा ट्रेनिंग वाली। तो दोस्तों आपने डिफरेंस देख लिया होगा। भाई मैं आपको क्या बताऊँ, वीडियो के अंदर मैंने आपको जब दिखाया था ना कि मेरी कितनी जितनी किल्स हुई मैंने MP5 से ली है। यस वो सच है भाई, मैंने MP5 से ही लिया है, मैंने और किसी से नहीं लिया है। तो भाई देखिए भाई, इसका दूसरा पार्ट ज़रूर बनेगा। बस आपको इसके ऊपर लाने होंगी 5 लाइक्स तो भाई सेकंड पार्ट। तो भाई हम आपको ऐसे ढांसो वीडियो के अंदर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।